नमस्कार दोस्तों। यदि आपको भी एड़ियों में दर्द या तलों में जलन, नमनेस हो, टिंगलिंग हो या किसी भी प्रकार की समस्या है पैरों में, तो आप लोग भी कांटेक्ट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर कमेंट में मिल जाएगा, आप लोग कमेंट करेंगे। दोस्तों, कैसे ट्रीटमेंट होता है आप लोग देख सकते हैं। आपको यदि कमर में दर्द हो या पैरों में दर्द हो या डिस्क बल्ज हो, किसी भी प्रकार की समस्या हो, आप लोग संपर्क कर सकते हैं। सर्वाइकल का भी ट्रीटमेंट होता है दोस्तों। और माइग्रेन हुआ